गुड मॉर्निंग जूही मैम, गुड मॉर्निंग पेरेंट्स। गुड मॉर्निंग जूही मैम, एम आई ऑडिबल टू यू? गुड मॉर्निंग पेरेंट्स, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। यस मैं मैम, गुड ऑडिबल टू यू? मॉर्निंग। यस हाँ मैम, आर ऑडिबल टू यू। यू लेट अस नो व्हेन टू स्टार्ट। आफ्टर 5 मिनट्स सिंस आई थिंक सो मेनी पेरेंट्स आर नॉट एबल टू ज्वाइन दिस मीटिंग। नो सो प्रॉब्लम मैम, नो प्रॉब्लम, हाँ व्हेनेवर हाँ यू डिसाइड। ओके, जस्ट वेट फॉर फ्यू मिनट्स। यस मैम। Ma'am, those who are having problem in joining this link, they can even join with the YouTube link also. Yesterday, which I sent you, na? ओके। तो नहीं क्या है? अरे जूही मैम, जूही मैम, यस मैम। आई थिंक वी विल स्टार्ट एट 9:40। ओके ओके, नो इश्यूज। ओके यस ओके हाँ गुड मॉर्निंग मैम। सैम, बेटा, गुड मॉर्निंग टू वन एंड ऑल। गुड गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम।
Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, good morning, good morning. Good morning, ma'am. Morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Yes, good morning, students. Good morning, good morning. Good morning, ma'am. And beta, try to switch on your camera but mute yourself. Good morning, ma'am. Good morning, good morning. Switch on your camera but mute yourself. थोड़ा बदलाय चा उगली ना मैम क्या है हाँ बेटा हाँ क्या करना है यस बेटा अपन मेरे को क्या अपन मेरे को क्या करना है अभी कुछ नहीं बेटा आपको एक मैम है ना बहुत अच्छे से कुछ बताने वाले हैं वो आपको अच्छे से सुनना है ठीक है ये सेशन आपके लिए बहुत अच्छा सेशन है अच्छे से सुनना है आप लोगों को ओके मैम ओके मैम And sit properly, switch on your camera, but mute yourself, everyone. I want to see all students and parents also. Ma'am, main mera camera on kar rahi hu. Ma'am, jab bhi apna camera on kar video mic ko on karti hu na to fir nahi kya wo तो फिर नहीं क्या वो वीडियो ही बंद हो जाता है ओके ओके हाँ अगर प्रॉब्लम है तो मत करो ओके ओके जूही मैम जूही मैम एक्सक्यूज मी बेटा जूही मैम शैल वी स्टार्ट ओके ओके मैम वन मिनट हाँ सो गुड मॉर्निंग जूही मैम गुड मॉर्निंग ऑल पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स सो आई वेलकम यू ऑल फॉर अ स्पेशल वेबिनार बाय माई स्टेम जोन And it is a very useful and helpful activity-based learning technique. So I request now Juhi ma'am to proceed further details and give your valuable information to our students and parents also. Please, ma'am. Thank you so much, ma'am, for the introduction. Respected principal, ma'am, teachers, parents, and my dear students, I welcome you all to this beautiful morning and to a special webinar of My STEM Zone. So myself, this is Juhi Kotwal. I from My STEM Zone. So first of all, I'll give you a brief introduction and a background of what My STEM Zone is and how it works. So in 2019, a team of professional educationists started working on developing a product which gives an opportunity to practically implement the concepts. Learned in the schools and after 6 months of rigorous practice rigorous research and trials the outcome of this ma'am your mic is off you are not audible ma'am मैम आवाज नहीं आ रही यस नाउ एम आई ऑडिबल मैम
Yes, yes, ma'am. Yes, yes. ओके प्लीज लेट मी नो वेन एवर इफ इट वॉइस और कुछ अगर आता है ऑडियो विजुअल का प्रॉब्लम तो प्लीज लेट मी नो. ओके सो जो कोड दिखा दिए जो कहा वो फिर से कहो ना. हाँ हाँ बिल्कुल बेटा हम फिर से कहेंगे. सो रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल मैम टीचर्स पेरेंट्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग. आई वेलकम यू ऑल टू दिस ब्यूटिफुल मॉर्निंग. myself Mrs. Juhi Kotwal from my STEM zone. This is a unique learning game and today we are going to know about what my STEM zone is. Okay, so now I'll just give you a brief background of my STEM zone, how it all started. So in 2019 a team of professional educationists started working on developing a product that gives a practical implementation of each and every concept that is learnt into the school. After 6 months of rigorous research and trials, the outcome of this was this box that is my STEM zone. It is a unique learning game, a do and learn activity game, which is completely mapped with your syllabus. So, my STEM zone is an experiential learning game precisely mapped with the syllabus of maths and science, which is into your curriculum. Okay, so it is a unique game which combines fun and learning. Then we can say it combines games and studying also. It combines creative engagement and knowledge also. And it is free of technology, but still it promotes creation of technology. So what is it all about? My STEM zone एक ऐसा box है, हम कहेंगे एक ऐसा magic box है, जो आपकी जो पढ़ाई है, उसे complete करने में practically concept समझने में help करता है. तो ये box हम class 1 to 7th के बच्चों के लिए अवेलेबल करके दे रहे हैं, जिसमें आपका मैथ्स और साइंस का कंप्लीट सिलेबस प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट के बेसिस पे कवर हो जाएगा. इसमें कई सारे ऐसे मॉडल्स गेम्स क्विजेस पजल्स ऐसे डिजाइन किए गए हैं जो आपके क्रिटिकल एंड डाइवर्जेंट थिंकिंग को आपके नॉलेज को और एट द सेम टाइम आपके इंटेलिजेंस को विजुअलाइजेशन को कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करेगा बढ़ाएगा. ये कंप्लीट आपके ईयर एकेडमिक सिलेबस से मैच करता है आपके एनसीईआरटी सिलेबस से मैच करता है. यानी पढ़ाई किस तरीके से फन लर्निंग प्रोसेस में हो ये सिखाता है. सो इट कंटेंट्स इंटरेस्टिंग फन फिलिंग एंगेजिंग हैंड्स ऑन एक्टिविटीज पजल्स क्विजेस मॉडल मेकिंग. हम जो भी सीखते हैं हमारे स्कूल में आप बच्चे हमेशा साइंस में और मैथ्स में नए नए कॉन्सेप्ट्स थ्योरम्स फॉर्मूलाज कितना कुछ सीखते हैं उसे जब हम प्रैक्टिकली अप्लाई करते हैं तो हमें ज्यादा अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर रहते हैं ऐसा हमारा मानना है. इसीलिए माय STEM zone ने ये यूनिक लर्निंग गेम बनाया है जो आपको सारे आपकी पढ़ाई को प्रैक्टिकली समझने में हेल्प करेगा. ओके समझ में आ रहा है बच्चों सबको? यस ओके बेटा ओके. तो दिस यूनिक लर्निंग गेम has been designed on the basis of European Union standards and complies with the recommendations of National Education Policy 2020. जो फिलहाल में हमारी 2020 में National Education Policy आई है, जो भी कहती है कि practical learning होना चाहिए बच्चों को, उसी तरीके से ये game को, ये product को design किया गया है, जो आपके science और maths को practically सिखाने में help करेगा. Okay? So currently our portfolio targets the products from class 1 to 7th. Class 1 से लेकर 7th तक हमारे यहाँ जो products हैं उसमें level wise जैसे जैसे आपके classes हैं वैसे वैसे books दिए गए हैं activities दी गई हैं तो उनको हम थोड़ा देखते हैं क्या है. तो class 1st से 4th तक जो books हैं वो completely आपका interest in learning बढ़ाने के लिए आपकी creativity सेंसरी मोटर स्किल्स बढ़ाने के लिए और आपका विजुअलाइजेशन इमेजिनेशन पावर बढ़ाने के लिए हेल्प करता है. वेयर एज
जो फिफ्थ टू सेवेंथ क्लास का बॉक्स है, इट इज अ मिनी लेबोरेटरी। ये इस ऐसा मिनी लेबोरेटरी है जो आपका, आप जो भी पढ़ाई कर रहे हैं साइंस में, उस प्रैक्टिकल्स को, उस एक्सपेरिमेंट्स को आप खुद परफॉर्म कर पाओगे। इसमें आने वाले सारे मॉडल्स जो हैं वो वर्किंग मॉडल्स हैं। ये आपकी क्रिटिकल एंड डाइवर्जेंट थिंकिंग, एनालिटिकल स्किल्स, इन सबको बढ़ाता है। हम अब एक बॉक्स कैसा है, कैसे काम करता है, हाउ इट वर्क्स, हाउ इट लुक्स, उसमें क्या क्या है, ये सारी चीजें देखेंगे। सबसे पहले का भी है ना? लिए बना लो। आई रिक्वेस्ट ऑल द स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स, कैन यू प्लीज पुट ऑफ योर कैमरास, प्लीज पुट ऑफ योर कैमरास सो दैट देयर विल नॉट बी अ नेटवर्क इश्यू फॉर एवरीवन। प्लीज पुट ऑफ योर कैमरास। ओके, सो फर्स्ट टू फोर्थ आई विल गिव यू अ डिस्क्रिप्शन एंड आई शो यू द बॉक्स फ्रॉम क्लास फर्स्ट टू फोर्थ। क्लास फर्स्ट टू फोर्थ के लिए ये जो बॉक्स है, इसमें हमारे पास दिस इज अ बुक, दिस इज अ स्टेम बुक, इट कंटेन्स ऑल द चैप्टर्स विच आर इन टू योर सिलेबस एंड इट इज अ गाइडलाइन। इट शोज हाउ जो भी आप मॉडल बनाओगे उसे किस तरीके से परफॉर्म करना है। ऑल द इंस्ट्रक्शंस आर गिवन इन दिस बुक, इट इज अ स्ट्रॉन्ग रेफरेंस बुक। इसमें एक्स्ट्रा भी बहुत नॉलेज, बहुत एक्टिविटीज दी गई हैं, जैसे कि हम देख सकते हैं कि इसके जितना भी कंटेंट है ये आपके पूरे सिलेबस से मैच किया गया है। जो भी आपके साइंस और मैथ्स का सिलेबस है उसी से मैच किया गया है। एट द सेम टाइम इसमें कई सारे एक्टिविटीज और पजल्स भी दिए गए हैं, ताकि जब भी आप कोई भी बुक, कोई भी साइंस या मैथ्स का लेसन आपके क्लास में पढ़ते हो, एट द सेम टाइम आप उसे बनाते भी हो, मॉडल को भी बनाते हो, उसी के पजल्स, क्विजेस, गेम्स सॉल्व करते हो, कलरिंग करते हो, जिससे आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं, थरो हो जाता है आपका वो पूरा लेसन। ओके, सी देयर आर वेरियस एक्टिविटीज, काफी कलरिंग एक्टिविटीज हैं, पजल्स हैं, पिक्चर पजल्स हैं, क्विजेस दिए गए हैं। जो जो आपके लेसन में, आपके मैथ्स और साइंस के लेसन में जितना है उसे हम, आप जितना प्रैक्टिस करोगे, जितने पजल्स फन लर्निंग वे में करोगे, आपको समझने के लिए इजी हो जाएगा और आप थरो हो जाएंगे विद दैट लेसन। ओके, देन इट आल्सो हैज अ रिसोर्स बॉक्स, दिस इज अ रिसोर्स बॉक्स। इसमें जितने एक्टिविटीज और मॉडल्स हम बनाते हैं उसका कंप्लीट रिसोर्स मटेरियल दिया गया है, जैसे कि जिस इसमें लगने वाले मॉडल्स को लगने वाले हमारे जितने भी आइटम्स हैं वो सारे इस रिसोर्स बॉक्स में दिए गए हैं। यू नीड नॉट हैव टू गो आउटसाइड टू बाय एनीथिंग। वंस यू आप ये बॉक्स लेते हो, मॉडल्स बनाते हो, इसका रिसोर्स मटेरियल, इसकी गाइडलाइन बुक, इसके इंस्ट्रक्शन मैनुअल, सब कुछ इस बॉक्स में दिया गया है। देन द इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ दिस बॉक्स इज दीज शीट्स। ये ऐसे शीट्स हैं कि आप इसके, इसमें दो टाइप्स है, वन इज अ बेस शीट एंड अनादर इज अ कटआउट शीट। दिस आई एम सेइंग फॉर क्लास 1 टू 4th, जैसे सिलेबस है अकॉर्डिंगली शीट्स रहेंगे आपको, और इसमें बेस शीट्स और कटआउट शीट्स दोनों दिए हैं। कटआउट शीट्स में से आपको सारे कटआउट्स जैसे दिख रहे हैं, यहाँ पे हाउसेस के सारे कटआउट्स दिख रहे हैं आपको, वेरियस शेप्स दिख रहे हैं, स्क्वायर दिख रहा है, देयर इज अ हेक्सागन गिवन, दिस इज अ रेक्टेंगल, और इन शेप से किस तरीके से हम डेली रूटीन में चीजें देखते हैं और मैथ्स और साइंस को पढ़ सकते हैं, ये आपको इस शीट्स के थ्रू पता चलेगा। ये शीट्स में से कटआउट शीट्स आपको निकालनी है, बेस शीट, यस, बेस शीट के ऊपर प्लेस करनी है। तो दिस इज द मेन पार्ट ऑफ द बॉक्स। सो यू हैव थ्री मेजर आइटम्स इन द बॉक्स। वन इज द गाइडलाइन बुक, द रेफरेंस बुक, दैट इज अ स्टेम बुक। द अनदर इज अ रिसोर्स बॉक्स,
जिसमें सारे आइटम्स मॉडल को बनाने के लिए हमें जो जो आइटम्स लगते हैं एवरीथिंग इज गिवन। देन थर्ड वन इज द शीट्स जिससे मॉडल्स बनेंगे। आप जो भी पढ़ाई करोगे उसे 3D वे में देखने का तरीका, या आप जो इमेजिन करते हो उसे खुद कैसे बनाएं। अगर आप हाउस इमेजिन करते हो बच्चे, अगर आप सोचते हो, आपको जब हाउसेस के बारे में सिखाया जाता है और आप हाउस इमेजिन करते हो तो वो कैसे होना चाहिए, उसे डिजाइन कैसे करना चाहिए, जब हम प्रैक्टिकली खुद बनाते हैं तो कॉन्सेप्ट क्लियर रहते हैं। ये इस शीट्स के थ्रू, इस बॉक्स से यू कैन इजीली अंडरस्टैंड। सो दिस इज अ बॉक्स। दिस टाइप ऑफ बॉक्सेस आर फ्रॉम फर्स्ट टू फोर्थ, देन फ्रॉम फिफ्थ सिक्स्थ एंड सेवेंथ। एज आई सेड, इट इज अ मिनी लेबोरेटरी। मिनी लेबोरेटरी है क्यों? क्योंकि फिफ्थ सिक्स्थ से आप लोगों के साइंस और मैथ्स का जो भी सिलेबस है, दैट इज स्टिल योर, जितना आप आगे भी पढ़ाई करते हो उससे रिलेट करता है, इट इज अ बेस। तो इसलिए फ्रॉम फिफ्थ, द बॉक्स कंटेन्स टू बुक्स, वन ऑफ साइंस एंड अनदर इज ऑफ मैथमेटिक्स। दो अलग अलग बुक दी गई है। फ्रॉम फर्स्ट टू फोर्थ देयर इज वन बुक विच इंक्लूड एवरीथिंग, मैथ्स एंड साइंस, बट फ्रॉम फिफ्थ ऑनवर्ड्स, इन फिफ्थ बॉक्स यू हैव टू बुक्स, one is of science and another one is of mathematics. This books also contains all the syllabus which is related to your NCERT curriculum. NCERT में भी जितने भी chapters आपको maths और science के हैं, उसी के ये सारे देखिए, जैसे सुपर सेंसेस है, सीड्स है, एक्सपेरिमेंट्स विद वाटर है, ये सारे आपके CBSE के NCERT syllabus से मैच किए गए हैं। Then this box also, this book is an, I can say from fifth onwards, this STEM book, this is not just a journal or not just a guideline, but it is an encyclopedia of science and mathematics. आप जो भी चाहे इसमें से नॉलेज गेन कर सकते हो आपके सिलेबस से रिलेटेड। सिर्फ क्विजेस पजल्स ही नहीं, तो काफी इंफॉर्मेशन अबाउट द स्टडीज ऑफ साइंस एंड मैथमेटिक्स इज कंप्लीटली गिवन इन दिस बुक। देर आर टू बुक्स ऑफ साइंस एंड मैथमेटिक्स। It also contains a resource material box, जिसमें not only the, yes beta, ma'am can okay. you open the book? Yes I can, yes I can see. This is a book. This contains all the picture activities, puzzles, information, काफी सारे if you are going to learn about the patterns in maths, there are various information about the patterns, about various shapes, और ये shapes सिर्फ book में या आपके syllabus में पढ़ने के लिए नहीं, तो इसे real life में हम किस तरीके से apply कर सकते हैं उसकी भी information हमारे इस STEM book में दी गई है। So as I said, it is a complete encyclopedia of maths and science. Okay, so there are two books of maths and science in fifth standards. It also has the main part, that is these sheets. These sheets in from class fifth are the sheets from which you can make working models. 3D models बना सकते हैं आप इससे, जिससे आपके concepts clear होंगे। जैसे कि एक मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखो, ये एक शेप्स की शीट है। जब आप इन शेप्स को कट करते हो, इन्हें प्रॉपरली पेस्ट करते हो एज पर द इंस्ट्रक्शंस गिवन इन द बुक, तो आपको उस शेप को 3-dimensional वे से स्टडी करने का तरीका समझ में आता है। जनरली हमारे बुक में 2-dimensional वे से शेप्स दिए गए हैं, हाउ यू सी फ्रॉम 2 dimensions, बट द शेप्स when you make those shapes with your hands, तो उन्हें हम 3-dimension ways में देखो, इस तरीके से 3-dimension ways में simple triangle को हमने join किया and now it has become a cone. तो किस तरीके से triangle का 3-dimensional shape बनता है, ऐसे कई सारे activities, कई सारे models related to your science and mathematics is given from class 5 to 7. Most of the models are working models also. From then from 6th and 7th, in class 6th and 7th, there are two separate boxes. From class 1st to 4th, there is one box and one book which contains everything about maths and science. From class 5, there are two books. Box is one, you have two books, one of maths and one of science.
Now from class 6 and 7, in these two classes, you have two separate boxes. आपको दो अलग अलग boxes दिए गए हैं. साइंस का जो सिलेबस है वो काफी वास्ट है. सो यू हैव टू वॉल्यूम्स ऑफ बुक्स लाइक वॉल्यूम 1 एंड वॉल्यूम 2 विच इंक्लूड्स एवरीथिंग फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी. उन्हें सेपरेट तरीके से सीखने का चांस आपको फ्रॉम क्लास 6 एंड 7 में मिलता है, जिसमें आपको दो बॉक्स दिए गए हैं. साइंस के बॉक्स में आपको दो बुक्स है, मैथ्स के बॉक्स में आप लोगों को वन बुक दी गई है, जिससे अगेन आप वर्किंग मॉडल और 3D मॉडल्स बनाते हैं. तो इट ऑल्सो हैज द जर्नल बुक, द शीट्स एंड अ रिसोर्स मटेरियल बॉक्स. नॉट ओनली मॉडल मेकिंग बट फ्रॉम फिफ्थ क्लास यू ऑल्सो स्टार्ट डूइंग द एक्सपेरिमेंट्स इन द स्कूल. आपको कई सारे फोटोसिंथेसिस के एक्सपेरिमेंट्स हैं, वाटर के एक्सपेरिमेंट्स हैं, किस तरीके से वाटर किस रिएजेंट के साथ कैसे परफॉर्म करता है अपनी एक्टिविटी को, कलर कैसे चेंज करते हैं रिएजेंट्स वाटर के अंदर डालेंगे हम लोग या और कोई केमिकल्स के अंदर डालेंगे, घर में हमारे रहने वाले कौन से फूड आइटम्स हमें कौन कौन से एसिड्स और बेसिस देते हैं, ये सारी चीजें आप खुद एक्सपेरिमेंटली करके देखने वाले हो. लाइक एक्सपेरिमेंट्स विच यू डू इन द लेबोरेटरीज दैट यू कैन डू इट एट होम विद दिस बॉक्स. नॉट ओनली द मॉडल मेकिंग बट ऑल्सो द एक्सपेरिमेंट्स विच यू कैन परफॉर्म फ्रॉम क्लास 5 to 7. ओके, एम आई क्लियर टू एवरीवन? सबको बॉक्स क्या है और हमारा प्रोडक्ट क्या है? आर यू ऑल एबल टू गेट द पॉइंट्स व्हिच आई एम सेइंग? यस मैम. यस, ओके, थैंक यू सो मच. यस मैम. नाउ क्लास वाइज हम एक बार सारे प्रोडक्ट्स देखेंगे, कैसे कैसे प्रोडक्ट्स होते हैं, कितने सारे मॉडल्स और कितनी सारी एक्टिविटीज हैं. ठीक है, हर एक क्लास की अलग अलग एक्टिविटीज हैं, तो हम इसे देखते हैं एक बार. Okay. So my dear parents and students, these are all the models of class 1. CBSE class 1 ke sare models hai, as you can see. This is all related to your syllabus. Aapko jo science ka syllabus hai, maths ka syllabus hai, general science ka hum kahenge, TV, environmental studies ka jo syllabus hai, that is all given in this box. Ma'am, excuse me. Juhi ma'am, excuse me. Ma'am, your yes, video ma'am. Is off. Video is off. Yes, ma'am, aapka video off hai. Ha, yes. Yes, ma'am. Now it's visible. Ha, now it's visible, ma'am. Yes. Yes, yes. I'm showing the models, ma'am. So, my video is off, but the models video is on. Okay, ma'am. Okay. So students, these are all the models of class 1. As you can see, this is all related to your syllabus. Whatever you learn in your syllabus of science and mathematics, this is given in a box. आप जब ये बॉक्स में से शीट्स, जैसे कि हमने पहले कहा, कटआउट शीट्स दी गई हैं आपको, रिसोर्स मटेरियल दिया गया है, तो वो कटआउट शीट्स और बेस शीट के हेल्प से आप इस तरीके के थ्री डायमेंशनल मॉडल्स बना सकते हो, जिसे आप खुद विजुअलाइज करके, इमेजिन करके बनाते हो, तो आपको स्टडी करने में हेल्प होती है. नाउ सी, एज यू कैन सी, देयर इज अ मॉडल ऑफ अ बॉडी पार्ट. दीज आर द शीट्स ऑफ द बॉडी पार्ट्स, और जब आप इसे बनाते हो तो आपका ये इस तरीके का मॉडल बनता है, और आपकी बुक में जो जर्नल है, आपकी स्टेम बुक है, उसमें इसके इतने सारे एक्टिविटीज दिए गए हैं, लाइक व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ बॉडी पार्ट्स, व्हाट आर द सेंसरी ऑर्गन्स, क्विजेस दिए गए हैं, स्पेलिंग्स सीखने के लिए दिए गए हैं. कई बार हमें बॉडी पार्ट्स पता तो होते हैं, लेकिन उनके स्पेलिंग्स नहीं आते, या वो किस तरीके के फंक्शन करते हैं. सेंसरी ऑर्गन्स हमारे
क्या होते हैं सेंसरी ऑर्गन, किसे कहते हैं, इट इज कंप्लीटली इनटू योर सिलेबस. लेकिन व्हेन यू मेक दिस मॉडल्स बाय योर ओन, तो आप कभी भी इन सारे बेसिक्स को भूलने नहीं वाले. ऐसे मॉडल्स हम बनाए हैं. देन देयर इज अ मॉडल ऑफ मनी ऑल्सो. एज यू कैन सी देयर इज अ मॉडल ऑफ मनी. मनी का जो कॉन्सेप्ट है जिसमें हम एडिशन सब्ट्रैक्शन हमारे मैथ्स का नंबर सीखते हैं, वेरियस नंबर्स, वन डिजिट नंबर, टू डिजिट नंबर, थ्री डिजिट नंबर, एडिशन सीखते हैं, सब्ट्रैक्शन सीखते हैं, ये सारी चीजें हम ये जो मॉडल है मनी मॉडल से सीख सकते हैं. किस तरीके के मनी कैसे दिखते हैं, कॉइन्स कैसे होते हैं, इनके ऊपर आपको क्वेश्चंस भी होते हैं. इफ यू बॉट एप्पल फॉर टू एप्पल्स फॉर 10 रुपीज एंड हाउ मेनी रुपीज डिड यू गिव फॉर 4 एप्पल्स, इस तरीके क्वेश्चंस होते हैं आप लोगों को मैथ्स में. सो दिस ऑल मॉडल्स हेल्प यू टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. देन देयर आर ऑल्सो मॉडल्स लाइक मॉडल्स ऑफ स्कूल. नाउ स्टूडेंट्स व्हेन यू इमेजिन अबाउट द स्कूल, आपके इसमें आता है कि स्कूल में कौन कौन से पार्ट्स होते हैं. लाइक देयर आर प्ले ग्राउंड, देयर इज अ क्लास रूम, देयर इज अ म्यूजिक रूम, देयर इज अ लाइब्रेरी. तो वो कैसे होती हैं, इसे जब आप खुद बनाओगे और इसके ऊपर के क्वेश्चंस और पजल्स छुड़ाओगे आपके बुक में से, तो आपके एरियाज कौन कौन से एरिया स्कूल में होते हैं, हमारे सिटीज में कौन कौन से एरियाज होते हैं, हमारे घर में जो रूम्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, लाइक किचन में हम कुकिंग क्यों करते हैं, डाइनिंग एरिया क्या होता है, बेडरूम क्या होती है, ये सारी चीजें आपको बेसिक्स जब आप खुद ये मॉडल्स बनाते हो तो समझ में आता है. There are various type of clothes and seasons also given in this class 1 models. Now we will move on to the class 2. Class 2 is again the same creative engagement for the students, again related to their syllabus. In this model, you are into a little higher class, so you get to learn more about mathematics and about the like डे एंड नाइट क्या होती है, डे कब शुरू होता है, वेयर द सन अराइजेस, व्हेन इट सेट्स, तो ये कैलेंडर क्या होता है, कैलेंडर में कितने मंथ्स होते हैं, कितने डेज होते हैं, लीप ईयर किसे कहते हैं, दिस इज एंटायरली यू आर एबल टू सॉल्व इन टू द पजल्स एंड क्विज़ेस फॉर्म ऑल्सो. देन वॉट आर अवर फेस्टिवल्स सेलिब्रेशंस, जब हम करते हैं कौन से फेस्टिवल्स को कौन से स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है. देन विच टाइप ऑफ क्लोथ्स डू वी वेयर अकॉर्डिंग टू अवर स्टेट्स, वहाँ का फूड कैसे होता है हमारी सिटीज में. व्हेन यू आर प्लानिंग अ सिटी कैसे ट्रायंगल्स या रेक्टेंगल्स के हाउसेस से रूफ बनते हैं, क्यूब्स बनते हैं, उसके बाद में कन्वर्जन करते हैं लीटर्स, एमएल इनटू लीटर्स, मीटर इनटू किलोमीटर, ये सब हम मैथ्स में पढ़ते हैं. तो ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपको कई बार अगर हमारे ये मेजरमेंट्स वेट्स ये वाला लेसन अगर अभी बेस में क्लियर ना हो तो आगे के क्लासेस में थोड़ा डिफिकल्ट होता है. इसीलिए जब आप प्रैक्टिकली से परफॉर्म करते हो तो आपको ये कॉन्सेप्ट्स अच्छे से थरो हो जाते. देन मूविंग ऑन टू द क्लास 3. क्लास 3 अगेन अ लिटिल हायर क्लास. यहाँ पे यू हैव अ लॉट ऑफ पजल्स टू सॉल्व, नॉट ओनली द मॉडल्स बट ऑल्सो लॉट ऑफ पजल्स टू सॉल्व. जैसे कि इसमें बर्ड्स के पजल्स दिए गए हैं, एनिमल्स के पजल्स दिए गए हैं, जो बहुत सारे स्मार्ट चार्ट दिए गए हैं, ग्राफ दिए गए हैं. यहाँ से आप आपके एक्चुअल लर्निंग को स्टार्ट करते हैं कि हम ये ग्राफ जो है, चार्ट है, इन्हें किस तरीके से हमारे स्टडीज में या हमारे रूटीन लाइफ अप्लाई कर सकते हैं. यू ऑल्सो हैव अ फूड वेब. वॉट इज वेब ऑफ लाइफ, कैसे हम
एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है, लाइक वी आर डिपेंडेंट ऑन द प्लांट्स एनिमल्स, प्लांट्स एनिमल्स आर डिपेंडेंट ऑन द एनिमल सॉरी प्लांट्स. तो ये इस तरीके के फूड चेन, फूड वेब, ये सब कुछ आपके स्टडीज में है. देन यू ऑल्सो गेट टू लर्न अबाउट, यू ऑल्सो हैव एन इंटरेस्टिंग गेम ऑफ अ चेस. यहाँ पे आप देख सकते हो चेस आप खुद बना रहे. आप सबके पास चेस होगा, बोर्ड गेम्स होंगे, लेकिन ये खुद बनाना, ऑल इसमें जो हॉर्स होता है, किंग है, क्वीन है, ये सारी चीजें आप खुद बनाते हो. ये चेस बोर्ड भी आप खुद बनाते हो, और ये इसलिए हमने डाला है ताकि आप पैटर्न्स आपको समझ में आए. पैटर्न्स हम कहाँ कहाँ अप्लाई करते हैं, जैसे चेस के गेम के लिए करते हैं हम लोग टाइल्स, घर के हमारी जो टाइल्स होती है वहां पे हम पैटर्न्स यूज करते हैं. उसके बाद में यहाँ पे भी आप देन मैप टू अंडरस्टैंड हमारे कितने स्टेट्स हैं, कौन से स्टेट्स में कौन विच टाइप ऑफ फूड एंड व्हाट टाइप ऑफ अटायर डू दे वेयर, वहां का ट्रेडिशन क्या है, वहां की लैंग्वेजेस क्या है, ये पूरा मैप सीखने के लिए हेल्प करता है. देन यू ऑल्सो हैव सम मॉड्यूल्स ऑफ मैथ्स एंड साइंस, जहाँ पे आप सिर्फ सब्ट्रैक्शन और एडिशन ही नहीं तो मल्टीप्लीकेशन और डिविजन भी सीख सकते हैं गेम्स के थ्रू. See, you can see there are various games. ये games के through आप multiplication, division, addition and subtraction जैसे mathematical terms को easy भी समझ सकते हो और play कर सकते हो. Then we will move on to our class. Ma'am, मैं आपकी आवाज अच्छे से नहीं आ रही. Class 4. Class 4 में आपको बहुत सारे थ्री डायमेंशनल मॉडल्स दिए गए. थ्री डायमेंशनल मॉडल्स इसीलिए कि यहाँ से आपका मैथ का एक्चुअल ज्योमेट्री स्टार्ट. देयर आर आल्सो सम इंटरनल मॉडल्स ऑफ एक्सटर्नल ऑर्गन्स की. हार्ट कहाँ होता है, हमारे लिवर कहाँ होता है, लंग्स कहाँ होते हैं, व्हाट इज द रोल ऑफ ब्रेन in our body, what is the role of heart, how does it function, heart mein, then also have models like transportation mein, what are the various means of transportation. यहाँ पे आप देखो नागपुर का आपको रेलवे स्टेशन दिखेगा. जब हम नागपुर के रेलवे स्टेशन पे जाते हैं तो सिर्फ रेलवे यानी सिर्फ ट्रेन ही नहीं, तो वहां हम वेरियस अगेन मैथ्स का इसमें इंक्लूजन है. वेरियस अगेन द शेप्स, किस तरीके से जब आप रोड या आप रेलवे ट्रैक डिजाइन करते हैं तो उन्हें कैसे डिजाइन करना चाहिए, क्या सेंटीमीटर, कौन से मेजरमेंट्स यूज करते हैं हम, ये सब मेजर करने के लिए कि हम ट्रांसपोर्टेशन और फनफील्ड मॉडल्स के साथ समझने में हेल्प करते हैं. देन यू ऑल्सो हैव एन इंटरेस्टिंग मॉडल ऑफ हनी बी. एज यू कैन सी हाउ हनी बी बहुत ही ब्यूटिफुल इंसेक्ट है, और ये उन्होंने अपना जो बी हाइव बनाया है, एज यू कैन सी इट इज मेड अप ऑफ अ हेक्सागोनल सेल्स, हेक्सागोन से बनाया गया है. तो अगेन अ ज्योमेट्रिक शेप बी हाइव बी. सिर्फ हम ह्यूमन ही नहीं तो कैसे एनिमल्स इन द नेचर, कहाँ कहाँ से ये मैथ्स के या शेप्स को कैसे हमने ग्रैप किया है. जो भी आज हम शेप्स या बिल्डिंग्स या जो भी हम बना रहे हैं वो सब कुछ वी हैव गैदर्ड फ्रॉम द नेचर. नेचर से ही ये सारी आइडियाज हमें आई हैं, एंड दैट इज व्हाट वी आर गोइंग टू क्रिएट इन दिस बॉक्स. ये मैजिक बॉक्स ऐसा है जिसमें सिर्फ पजल्स और कलरिंग ही नहीं, तो आपको थ्री डायमेंशनल वे से जैसे हनी बी का हमने सेल्स देखे, वैसे देर आर वेरियस इवन हर्ब्स गिवन, बहुत से मेडिसिनल प्लांट्स, स्पाइसेस के प्लांट्स हमारे अराउंड जो होते हैं वो हमारे किस काम में आते हैं, कौन से क्या कौन से प्लांट से कौन से मेडिसिन हमें मिलते हैं, ये सारी चीजें आपके सराउंडिंग नेचर से क्या होती है ये हमें पता चलता है थ्रू दीज मॉडल्स.
और सिर्फ ये मॉडल मेकिंग ही नहीं, तो बुक में दिए गए इन मॉडल्स मॉडल्स के पजल्स को आप जब छुड़ाते हो तो आप थरो हो जाते हैं। जैसे कि क्लास फोर में आपको कई सारे ऐसे लेसन है, जैसे हनी भी है, ट्रांसपोर्टेशन है, पजल्स है, इट इज कम्प्लीटली द नेम ऑफ द चैप्टर इज एग्जैक्ट एज इन टू योर बुक, जो आपके बुक के नेम है उसी से रिलेट किया गया है, ताकि आपको समझने में इजी हो। नाउ वी आर मूविंग टू अ हायर क्लासेस लाइक फ्रॉम फिफ्थ टू सेवन। एज आई सेड इट इज अ मिनी लेबोरेटरी। The book which is given in these boxes is an encyclopedia. It has a complete information, not only about the modules, not only the instructions, but also a lot of more information and also various new advancements that is being taken place into the field of science and mathematics. मैथ्स और साइंस में अभी भी जितने नए एडवांसमेंट्स हुए हैं उन सबका इंफॉर्मेशन इज गिवन इनटू द एनसाइक्लोपीडिया ऑफ दिस स्टेन बुक। सो एज यू कैन सी यू हैव फिफ्थ आपका कंप्लीटली एनसीईआरटी सिलेबस बेस्ड है, तो इसमें भी जितने मैथ्स और साइंस के चैप्टर्स रहेंगे वो एनसीईआरटी बेस्ड ही रहेंगे। जैसे आपको फिफ्थ में यू हैव अ डीएनए, then you also have Chandrayaan, atmospheric layers है, solar system है, ये सारे models, जब atmospheric layers या solar system के सारे planets आप खुद बनाते हो, when you make them all, what are various atmospheric layers, troposphere किसे कहते हैं, जो हमारे satellites होते हैं वो किस layer तक जा सकते हैं, gravitational force किस layer तक काम करता है, so it is completely given into this book also, into your syllabus also, and you can learn it with the help of these modules also. So solar system है, DNA है, DNA science यहाँ से थोड़ा tough होते जाता है, तो DNA वैसे ही it is a little difficult to understand कि sugar phosphate bond होता क्या है, ये इतने colors का, ये why it is called as DNA, why it is said everyone has a unique DNA. तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन, कंप्लीट नॉलेज एंड मॉडल मेकिंग, व्हेन यू डू यू अंडरस्टैंड ऑल दिस कॉन्सेप्ट्स आल्सो। देन यू हैव वेरियस मैथमेटिकल मॉडल्स आल्सो, लाइक एरिया, क्यूब, वेरियस शेप्स, यहाँ से यू स्टार्ट डूइंग द ज्योमेट्री आल्सो, तो आपको एरिया एंगल्स समझ में आना, वेरियस फ्रैक्शंस समझ में आना, पैटर्न्स समझ में आना, ये कंप्लीट हेल्प करता है दिस बॉक्स फ्रॉम क्लास 5। एज यू कैन सी दीज आर वेरियस मॉडल्स। यू आल्सो हैव शीट लाइक दिस, एज यू सी दिस इज अ शीट, इसी शीट्स को कट आउट करके, ये ऐसे कट आउट बनाने के बाद, दिस इज अ स्पेसक्राफ्ट, स्पेसक्राफ्ट बनाया गया है ये, तो ये स्पेसक्राफ्ट कैसे कटआउट्स करके, ये देखो आप देख सकते हो बहुत ही छोटे छोटे पार्ट्स हैं इसके दिए गए, और इसे जब आप ज्वाइन करते हो तो इस तरीके का स्पेसक्राफ्ट आपका दिखता है। व्हेन यू ज्वाइन ऑल दिस पार्ट्स देन इट टेक्स अ शेप ऑफ अ 3D मॉडल, इट बिकम्स वेरी इजी टू अंडरस्टैंड स्पेसक्राफ्ट यानी होता क्या है, उसके ऊपर सिग्नल क्यों दिया जाता है, सैटेलाइट कैसे उसके ऊपर काम करता है, दिस इज ऑल गिवन इनटू दिस स्पेसक्राफ्ट मॉडल। देन मूविंग ऑन टू द क्लास 6। क्लास 6 इज अगेन, इसमें यू हैव टू बॉक्सेस, वन इज ऑफ साइंस एंड अनदर इज ऑफ मैथमेटिक्स। तो साइंस में हियर यू हैव two books, volume 1 and volume 2. Volume 1 and 2 includes physics, chemistry and biology models hain, they are completely working models. From class 5 you have working models, means jo bhi model aap banate ho wo work bhi karte hain, and I'll tell you one thing,
these all models are eco-friendly. ये सारे जो boxes से हम models बना रहे हैं, ये paper से बना रहे हैं. So there is no use of plastic. So it is an eco-friendly and the resource materials which you will be provided is also safe to use. So as you can see, यहाँ पे हमने rocket, PSLV rocket बनाया है. Then you also have a model of a Hubble. Hubble का मॉडल है आपको, आपको lessons है, motion नाम का lesson है आपको in class 6. तो उसमें oscillatory motion, rotational motion, ये physics का sound, electricity, motion and its types, disaster management, ऐसे सारे lessons आपको हैं, उसी से related सारे models यहाँ पे बनाए गए हैं. See, as you can see, the model of motion में आपको oscillatory motion, rotational motion, जब आप ये मॉडल बनाते हो तो इनमें क्या डिफरेंस है ये समझ में आता है. देन यू ऑल्सो हैव द पेरिस्कोप. इट इज अ वर्किंग मॉडल. सबमरीन में इस पेरिस्कोप का यूज किया जाता है. लाइट, ये लेसन है आपको लाइट. तो लाइट लेसन में पेरिस्कोप की इंफॉर्मेशन है आप लोगों को. तो ये वर्किंग मॉडल है. जब आप इसे बनाते हो तो ये काम भी करता है, किस तरीके से आप इमेज को with the ray of light, incident ray of light जब दिखता है तो किस तरीके से पेरिस्कोप में से सामने की इमेज दिखती है, ये हम इस मॉडल में समझ में आता है. You also have an interesting model of pinhole camera. As you can see, this model is of a pinhole camera. Camera की शुरुआत किस तरीके से हुई थी? Again light, light का lesson जो है, क्या लाइट का काम है कैमरा के ऊपर इमेज आने के लिए. दिस यू गेट टू नो बाय मेकिंग दिस पिन होल कैमरा. दिस इज इनटू योर सिलेबस आल्सो. सो यू आल्सो हैव वेरियस चार्ट्स ऑफ न्यूट्रिशन. न्यूट्रिशन के वेरियस चार्ट्स लाइक मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट्स, विटामिन्स. विटामिन्स के कितने टाइप्स है, विच आर फैट सोल्यूबल विटामिन्स, विच आर ऑयल सोल्यूबल, वाटर सोल्यूबल विटामिन्स. Why they are called as B complex vitamins, where vitamin A कौन से diseases से लड़ता है, vitamin D कौन से diseases से हमें help करता है. If you have an insufficient diet, तो हमें कौन से लेने चाहिए. This complete information is given into your book. And when you make these type of charts, it helps us to understand all the nutrition part also. One more interesting model of a maths you have here is of this area. जब हम area निकालते हैं, see this is a geometric topic, but how the geometric concept turned into a आपको technically algebra के through geometric concept को समझना. When जब हम पढ़ते हैं area is like x square. X यानी क्या होता है, x into x. एक्स स्क्वायर को हम कहते हैं एक्स इंटू एक्स. बट नो, दिस इज नॉट द राइट वे. एक्स यानी ओनली वन साइड, एक ही साइड ऑफ द विच एवर द आप निकाल रहे हो एरिया, उसका जो हम कहेंगे स्क्वायर, दैट इज अ एरिया. इट इज अ टेक्निकली यू गेट टू अंडरस्टैंड हाउ द ज्योमेट्री आप अल्जेब्रिक वे से करते हो. ये अगेन थ्रू दिस फॉर्मूला. ये फॉर्मूला को डिजाइन इस तरीके से किया गया है ताकि आपको इजीली समझ में आए. यू हैव वेरियस रिसोर्स मटेरियल, एबंडेंट रिसोर्स मटेरियल, एंड यू आल्सो हैव एक्सपेरिमेंट्स टू परफॉर्म. यहाँ पे कई सारे क्लास सिक्स और सेवेंथ में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट भी हैं आपको परफॉर्म करने के लिए, और इसी के लिए आपको ग्लव्स, देन यू आल्सो हैव लेंसेस, सेल्स, ऐसे कई सारी चीजें आपको प्रोवाइड की गई हैं जो एक्सपेरिमेंट करने में भी हेल्प करेंगे. वेरियस मैथ्स का फ्रैक्शंस, अगेन यू गेट टू लर्न अबाउट द फ्रैक्शंस, अबाउट द सोलर सिस्टम, अबाउट एडेप्टेशंस, कैसे एनिमल्स ने अपने खुद को एडेप्ट कर लिया है अकॉर्डिंग टू द एनवायरमेंट, दैट आल्सो यू गेट टू लर्न इन दिस क्लासिक. सो इट इज एन एंटायर बॉक्स, इज अ मिनी लेबोरेटरी व्हिच हेल्प्स यू टू मेक योर कॉन्सेप्ट्स मोर क्लियर. इससे आपका क्रिटिकल एंड डाइवर्जेंट थिंकिंग बढ़ेगा, विजुअलाइजेशन बढ़ेगा, एंड एनालिटिकल स्किल्स बढ़ेंगे. देन मूविंग ऑन टू द क्लास सेवन,
in class 7, you have again two boxes, one of science and another is of mathematics. In science, you have two books, volume 1 and volume 2. In mathematics, you have one book. So, as you can see, here you have a body, internal body organs. So, see how this is a various layers of our body. इसे जब हम बनाते हैं आपके स्टडीज में वेरियस लेयर्स ऑफ योर बॉडी दी गई हैं, देन वेरियस इंटरनल ऑर्गन्स दिए गए हैं. देखिए यहाँ पे दिया है पैनक्रियाज है, स्टमक है, लिवर, इंटेस्टाइन, थोरेसिक कैविटी, हार्ट. ये सारे मॉडल जब हम खुद बनाते हैं और अगेन 3D वे में, सी कौन से लेयर के बाद बॉडी में हमारे कौन सी लेयर आती है. बुक्स में आपके पिक्चर दिया गया है, बट जब आप ये मॉडल ऐसे 3D वे में और वर्किंग में सीखते हो, वर्किंग मॉडल सीखते हो, तो आपके लेयर्स वेरियस इंटरनल ऑर्गन्स एकदम क्लियर हो जाएंगे. कहाँ पे होता है लीवर, कहाँ होता है इंटेस्टाइन, उनके फंक्शंस क्या है. देन यू ऑल्सो हैव अ मॉडल ऑफ अ सेल. फ्रॉम क्लास 7 यू गेट टू लर्न अबाउट सेल. एज यू ऑल नो, सेल इज अ बेसिक फंडामेंटल यूनिट ऑफ अवर लाइफ, है ना. तो हमारी जो कंप्लीट बॉडी है, इट इज मेड अप ऑफ अ सेल. बट व्हाट इज अ सेल? सेल में क्या क्या होते हैं? माइटोकॉन्ड्रियाज होते हैं, गॉल्गी बॉडीज होती हैं. दैट इज कंप्लीटली यू कैन गेट टू लर्न थ्रू दिस मॉडल. दैट इज अ सेल. देन यू हैव अ स्काई मैप गिवन, एनेमोमीटर गिवन. यू ऑल्सो हैव अ हार्ट का, हार्ट कैसे होता है, वेन्स क्या होती हैं, आर्टरीज क्या होती है, वेंट्रिकल्स क्या होते हैं, दैट यू गेट टू लर्न थ्रू दीज मॉडल्स. लंग्स, हमारे लंग्स किस तरीके से काम करते हैं. सी यू हैव अ मॉडल ऑफ लंग्स, कि हमारी लंग्स किस तरीके से काम करते हैं. लंग्स जो हमारे, when we breathe, how do they work? This is a working model. कैसे हमारे लंग्स इंटरनल पार्ट कैसे काम करता है. Yes, so this type of experiments also you have in class 7. Then you have a microscope also. And students and parents, this microscope is a working microscope. See here, there is a button given and you can actually see the images into the microscope. From here onwards, you can start handling the microscope by your own. हमारे schools में भी हम ये जो cells हैं, इतने cells के अंदर कौन कौन से parts होते हैं, या actual में जो microbes हैं उन्हें क्यों माइक्रोब्स कहा जाता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहा जाता है, बिकॉज दे आर वेरी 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 स्मॉल. दे कैन बी ओनली सीन अंडर द माइक्रोस्कोप. सो दिस डिवाइस विच इज यूज टू सी वेरी वेरी स्मॉल ऑब्जेक्ट, दैट माइक्रोस्कोप वर्किंग, दैट इज ऑल्सो वर्किंग माइक्रोस्कोप. यू गेट टू सी इन टू दिस क्लास 7 मॉडल एंड यू कैन इवन वर्क ऑन इट. Then there is a sky map given, various mathematical shapes को कैसे बनाना है, इनका implementation real life में कैसे करना है, that is given. This is a earth core also given. Earth core में क्या-क्या to buy anything from outside. ये सब हमारे बॉक्स के रिसोर्स मटेरियल है, उसी में से दिया गया. तो दीज वेयर ऑल द आवाज नहीं आ रही मैम, इट इज नॉट कमिंग. योर वॉइस इज नॉट. यस, नाउ एम आई ऑडिबल? यस मैम. Yes. Okay. So ये था स्टेम बॉक्स का कंप्लीट इंट्रोडक्शन फॉर यू ऑल किड्स एंड पेरेंट्स, कि बॉक्स में एग्जैक्टली है क्या एंड व्हाट दिस बॉक्स
help you to do. जब आप आपकी पढ़ाई करते हो इस तरीके से हम कहते हैं प्रैक्टिकल लर्निंग बेसिस पे आप करते हो तो इट गेट्स वेरी इजी टू अंडरस्टैंड. इज देयर एनी क्वेरी मैम? मैम एंड पेरेंट्स और स्टूडेंट्स, डू यू वांट टू आस्क एनीथिंग अबाउट द मॉडल सैंडबॉक्स? पेरेंट्स एनी क्वेरीज सो यू कैन आस्क. एक्सक्यूज मी मैम. यस मैम. वेयर वी हैव टू परचेस दिस बॉक्सेस? Yes, ma'am. I'll tell you all the details. First of all, we are very pleased to offer you the discounts of about 40%. The discount is only for the Hadas High School students. And as per the directions of our school authorities, हम स्कूल अथॉरिटीज से परमिशन लेके आपको वी विल लेट यू नो मोस्ट प्रोबेबली वी विल डिलीवर दिस बॉक्सेस एट योर स्कूल प्रीमाइसेस ओनली. एक बार वंस वी टॉक टू द प्रिंसिपल एंड द अदर अथॉरिटीज देन वी विल लेट यू नो एज सून एज पॉसिबल मैम. ओके थैंक यू मैम. थैंक यू सो मच. ओके मैम. यस बच्चा. How much rupees? बेटा इसके आपके प्राइजेस और इसकी अवेलेबिलिटी ये हम आपके स्कूल से परमिशन लेके आपको पता करेंगे इन जस्ट अ डे ऑफ वन और टू. ओके यू विल गेट द मैसेजेस फ्रॉम द स्कूल. ओके यस. ओके ओके सो रश्मि मैम. यस मैम. Yes, do you have any doubt or anything to ask? No, ma'am. No, ma'am. No, it's a very wonderful session. So, thank parents, you. Any query? Any query, parents? Do you want to any ask any question? Okay, no, I think, ma'am, no questions from parents' side. So, okay. I'm very thankful to you. Thank you, Juhi, ma'am, for thank your you, ma'am. Valuable information. We all like your presentation and it's very helpful learning technique for our yes, students. Ma'am, it is. I yes, hope yes. everyone uses this technique for in their studies and real life also. Yes, thank you, ma'am, principal yes. ma'am also for giving us chance to this. Thank you. And thank you parents and students. Thank you teacher. Thank you, ma'am. Even I may like to express my sincere thanks to Principal ma'am, Dr. Prajakta Gangakhedkar ma'am, Rashmi ma'am, all the teachers, parents and students. Thank you so much for giving your valuable time and for organizing these beautiful events so that we can show you what My STEM Zone exactly is. Thank you so much. Take care. Bye bye. Happy learning. Bye ma'am. Thank you, ma'am. Once again, thank you. Bye ma'am. Thank you. Bye, students, and take care, everyone. Bye ma'am. Thank you, ma'am. Bye.